हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल उत्कर्ष क्रिएटिव में। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, हम यहाँ पर बनाएंगे एक मिनी ड्रिल मशीन। जी हाँ दोस्तों, ये ड्रिल मशीन के दो काम है। पहला कि ये ड्रिल करेगा और दूसरा ये कि ये जो एक कटर का भी काम कर सकता है। दोस्तों, वीडियो पूरा लास्ट तक देखें बिना स्किप किए।